हेलो दोस्तों, ये गाड़ी थी हमारी बारिश के पानी में। बारिश का पानी अंदर चला गया था, इसमें पूरी गाड़ी में पानी भर गया था। इसमें बहुत कमी आई थी गाड़ी में। पूरी अब आई है वर्कशॉप, ये पूरी गाड़ी खुली है। अब इसमें मैकेनिक साहब हमारे काम कर रहे हैं। स्टार्ट तो कर दिया, पर इनसे कमी पूछते हैं क्या कमी हुई इसमें। मैकेनिक साहब, क्या कमी हुई थी इस गाड़ी में? इसमें पानी भर गया था भाई, इसमें टैंक में और जी। इंजन में पानी भर गया था। हमने सारी गाड़ी की फ्लैशिंग करी है और सारा पानी निकाल के नया पानी डीजल वीजल डाल के गाड़ी स्टार्ट करी है और गाड़ी एकदम देखिए बेहतरीन स्टार्ट हो चुकी है। देखिए एक्सीलेटर दे रहा हूँ गाड़ी का, आरपीएम ले रही है बढ़िया। ये आरपीएम ले रही है गाड़ी। अब गाड़ी में वैसे कोई फिलहाल दिक्कत नहीं है। अभी हम चेकिंग पे लगी हुई है गाड़ी। 1 घंटा हो गया है बस। और पूरा टैंक साफ करा खोल कर यहाँ से। और अभी फ़िलहाल 1-1.5 घंटे में पता लग जाएगा गाड़ी में कोई अभी तो कोई दिक्कत